औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद कैसर शाह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अल सैयद गोट फार्म के नाम पर। तो व्यूअर्स, आज हफ्ते का दिन है और हफ्ते वाले दिन लगती है चक मदरसा बकरा मंडी। तो आपका भाई चक मदरसा बकरा मंडी में इंटर हो चुका है। ये बकरा मंडी व्यूअर्स, अगर आप बहावल नगर वाली साइड से आते हैं तो चिश्तियाँ रोड चक अब्दुल्ला के करीब लगती है। अगर आप चिश्तियाँ वाली साइड से आते हैं तो ये बहावल नगर रोड पर लगती है। बाकी व्यूअर्स, इस बकरा मंडी की टाइमिंग आपको बता दूं, सुबह तकरीबन 7:30 बजे स्टार्ट होती है, दोपहर के तकरीबन 2:30-3 बजे तक रहती है ये बकरा मंडी, ख़ास तौर पर 2 बजे तक रहती है। ठीक है व्यूअर्स, तो आज इंशाल्लाह आपका भाई 2025 की कुर्बानी वाले इंशाल्लाह आपको जानवर चेक कराएगा। A+ क्वालिटी में होंगे इंशाल्लाह, नकोड़े वाले जानवर होंगे। बाकी अल सैयद गोट फार्म वालों की 100% यही कोशिश रहती है कि हमारी वजह से आपका 1 रुपया भी ज़ाया ना हो। बाकी आपसे हमेशा मेरी एक दरख्वास्त रहती है कि यार वीडियो अच्छी लगे तो अल सैयद गोट फार्म को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, साथ में घंटी के बटन को आपने लाजमी प्रेस करना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त पहुँचता रहे। तो व्यूअर्स, ये भाई अहमदपुर शर्किया वाली साइड से आते हैं, बहावलपुर मेन शहर बहावलपुर से तकरीबन कोई 30-35 किलोमीटर आगे। ठीक है व्यूअर्स, तो इनके पास हमेशा की तरह माशाल्लाह खूबसूरत जानवर होते हैं। यार इनका मुंह तो ऊपर करे ना, वो वाइट वाले का, वो आगे वाइट वाले का, ये थोड़ी सी सर्दी मना रहे हैं। तो व्यूअर्स, इनके पास हमेशा की तरह माशाल्लाह खूबसूरत नकोड़े वाले जानवर होते हैं। तो आज इनके पास माशाल्लाह काफ़ी बड़ी लाट मौजूद है जी 25 की कुर्बानी वाली। तो इंशाल्लाह ये आपको तसल्ली से चेक कराता हूँ, उसके बाद इंशाल्लाह आपको ब्रीडर बिग बकरों के इंशाल्लाह रेट चेक कराऊँगा। लेकिन उससे पहले छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को आपने कंप्लीट वॉच करना है, वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। ठीक है व्यूअर्स, काफ़ी सफ़र करके आपको रियल अपडेट देता हूँ। बाकी आपको एक और मशवरा दूँ कि आजकल रेट थोड़े से हैवी चल रहे हैं। ठीक है, बकरों के रेट काफ़ी हैवी चल रहे हैं और बकरे काफ़ी शार्ट हैं। पता नहीं इन भाइयों के पास माशाल्लाह कैसे जानवर आ जाते हैं, इतने खूबसूरत और माशाल्लाह अच्छे खासे जानवर लेकर आ जाते हैं। हालांकि ये बहावल नगर बहावलपुर जो है ना जी, ये मक्खी चीनी ब्रीड का गढ़ है। ठीक है, तो हम भी सारी मंडियाँ ही अटेंड कर रहे हैं व्यूअर्स, हमें तो जानवर ऐसे नहीं मिलते। बाकी इन भाइयों के पास माशाल्लाह इनके नसीब कि इनके पास जानवर माशाल्लाह हमेशा की तरह खूबसूरत होते हैं। तो अभी ये लाट है जी राशिद भाई के पास। राशिद भाई का नाम आपने सुना होगा, हमेशा की तरह खूबसूरत जानवर लेने में काफ़ी माशाल्लाह जी इसका नाम रहा है। तो आज देखते हैं जी कितने जानवर हैं, कौन सी एज वाले हैं और कहाँ फाइनल छोड़ रहे हैं जी। तो बात करते हैं जी भाई से। ठीक है व्यूअर्स, तो माशाल्लाह जानवर बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वाले हैं जी। जी अस्सलाम वालेकुम लाले सर, क्या हाल है सर? क्या नाम है मेरे भाई का? काशिफ। काशिफ भाई कितने जानवर हैं? 20 जानवर हैं। तो 25 की कुर्बानी वाले हैं। अच्छा, तो काशिफ भाई क्या प्यार मोहब्बत है? एक बकरे की 1-1 लाख। सर आपस की बात है काशिफ भाई, अगर आज मैं आपको कुर्बानी वाला रेट लेकर दूंगा तो बेहतर है कुर्बानी पर 1 लाख का जानवर ले लूं। फाइनल रेट काशिफ भाई बताएं। फाइनल 90 हज़ार फुल एंड फाइनल मेरे लिए मोहब्बत करें 85 हज़ार। अच्छा, तो यार ये कोई छोटे बच्चे नहीं है, तकरीबन 12 से लेकर 13 महीने का जानवर है, यानी कि 2 दांत होने के करीब है। तो कैमरा जो है ना जी, मैं कभी जूम करके वीडियो नहीं बनाता हूँ। ठीक है, जो रियल चीज़ें होंगी वो ही आपसे शेयर की जाएंगी। बाज़ वक़्त ऐसे लोग होते हैं जो व्यूज़ के चक्करों में पता नहीं क्या क्या बोल जाते हैं और वीडियो को जूम करके बनाते हैं, लेकिन उन्हें भी मैं बुरा भला नहीं कहूँगा। ठीक है, वो उनका फेल है। ठीक है, तो मेरा जो काम है ना इंशाल्लाह 100% यही काम है कि आपको रियल अपडेट दो। 85 हज़ार भाई डिमांड कर रहा है जी। 20 बकरों की लाट है, मुंह से खीरे हैं जी, पक्के खीरे। जिस भाई दोस्त की समझ में आ रहे हो तो वो ज़रूर रब्ता करें। सर मोबाइल नंबर बता दें। सर मैं अपना नंबर चला देता हूँ जी। अच्छा, जिस भाई दोस्त ने ये लाट लेनी हो आप मुझसे मशवरा कर सकते हैं, रब्ता कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर स्क्रीन पर चल रहा होगा जी। अच्छा, तो यार इसी भाई के पास माशाल्लाह एक ब्रीडर बकरा मौजूद है जी, चेक कर लें। माशाल्लाह बहुत ही कमाल की चीज़ है, हाइट में तो अच्छा खासा अच्छा है माशाल्लाह। सर मुंह से कितने दांत है? 6 दांत है सर। सर इसकी प्यार मोहब्बत? सर 2 लाख को छोड़ें, कहाँ जहाँ देना है वो फाइनल बताएं सर। 1,30,000 का। तो यार आप 2 लाख डिमांड क्यों कर रहे हैं जब आपने 1,30 का देना है? तो इतना फ़र्क ना किया करें ना भाई, अगले बंदे के शौक़ का भी ख्याल किया करें।
ठीक है। आप तो रेट डिमांड कर लेते हैं, अगले बंदे ने भी शौक करना होता है। तो ये 1,30,000 भाई डिमांड कर रहा है। मुंह से 6 दांत है, हाइट इसकी तकरीबन 42 से 43 है। ठीक है व्यूअर्स, मोबाइल नंबर इंशाल्लाह जी स्क्रीन पर चल रहा होगा, वो डायल करके आप रब्ता कर सकते हैं जी। माशाल्लाह। लो जी व्यूअर्स, तो भाई सस्ते वाले के पास आ चुके हैं माशाल्लाह। हमेशा की तरह इसके पास बकरे अच्छे होते हैं और सस्ते रेट में होते हैं। तो इनकी वीडियो जो है ना जी, मेरी भी कोशिश होती है कि इनकी वीडियो आप तक पहुंचाई जाए, फ्रेश अपडेट आप तक पहुंचाई जाए। तो माशाल्लाह नकोड़े वाले जानवर हैं, मक्खी चीने ज़्यादातर जानवर हैं, इसमें ब्लैक चीने भी जानवर मौजूद हैं जी। तो आज देखते हैं जी ये सस्ते भाई क्या करते हैं जी। आज बकरों के रेट भी सस्ते देते हैं या नहीं देते हैं, या नाम से मशहूर हैं। आज देखते हैं, पहले तसल्ली से जानवर चेक कर लें व्यूअर्स। ठीक है, तो 2025 की कुर्बानी वाली ये लाट है जी। सर क्या डिमांड हो रही है और कितने बकरे हैं सर? डिमांड क्या हो रही है सर? छोड़ दे, 85,000 वाला एक बकरा भी नहीं है। कोई रेट किया करें सर, फुल एंड फाइनल बताएं। कोई प्यार मोहब्बत करें सर, सर कोई प्यार मोहब्बत करें। इसमें नो डाउट कि आपके जानवर अच्छे हैं, लेकिन अगले बंदे का शौक का भी ख्याल किया करें। नहीं सर, नहीं, कोई रेट दें, कोई फाइनल सा रेट दें जी जी। अच्छा 70,000 डिमांड है जी, चेक कर लें जी। 25 की कुर्बानी वाले हैं ना जी टोटली? अच्छा 2 दांत में भी हैं और पक्के खीरे भी हैं जी माशाल्लाह जी। और इनमें खस्सी भी हैं, अंडूमी। अच्छा सर मोबाइल नंबर बता दें। 0305 78 26 586, ये भाई का मोबाइल नंबर है जी। लो जी व्यूअर्स, तो तीसरे नंबर पर लाट चेक कर लें जी। भाई के पास 2025 की कुर्बानी वाली लाट है जी। वो वाइट वाले को सीधा करें भाई, हाँ इसे आगे ले आएँ। बहुत ही खूबसूरत जानवर खड़े हैं भाई के पास जी माशाल्लाह। कमाल की चीज़ें हैं, लेना देना नसीब की बात है जी। और ये भी माशाल्लाह जी 25 की कुर्बानी पर लगने वाले बकरों की लाट है जी। तो वीडियो को आप जो है ना जी कंप्लीट वॉच कर लिया करें माशाल्लाह। सर कितने बकरे हैं? ये 15 बकरे हैं सर। तो इनमें कोई नुका साहब वाला जानवर तो नहीं है सर? नहीं। आपकी गारंटी है सर? तो सर क्या डिमांड हो रही है फुल एंड फाइनल? सर 75,000 का एक जानवर भी इधर नहीं है। मेहरबानी किया करें, अगले बंदे के शौक का ख्याल किया करें सर। कोई मोहब्बत वाला रेट दें, फुल एंड फाइनल है सर। 70,000 भाई डिमांड कर रहा है। मोबाइल नंबर पूछ लेते हैं सर, मोबाइल नंबर बताएं। 0302 85 79 845, ये भाई का मोबाइल नंबर है जी। ये भी अहमदपुर शर्किया वाली साइड से आते हैं। ठीक है व्यूअर्स, बहावलपुर वाली साइड से। तो इनके पास ये जानवर देख लें माशाल्लाह, नकोड़े वाले हैं, अच्छी खासी लाट है जी। 14 बकरों की लाट है। मुंह से कितने दांत है जी? अच्छा जी 13 बकरे पक्के खीरे हैं जी, एक बकरा फ्रेश 2 दांत में है जी माशाल्लाह। आ जाएं जी, आ जाएं, कमाल हो गया जी। बाकी व्यूअर्स एक दफ़ा फिर आपको बता दूं कि आज हफ्ते का दिन है और हफ्ते वाले दिन लगती है चक मदरसा बकरा मंडी। तो आपका भाई आज चक मदरसा बकरा मंडी में मौजूद है। तसल्ली से जानवर चेक कराता हूं। वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर बनती है, एक ही वीडियो में पूरी मंडी को कवर करने की कोशिश करता हूँ व्यूअर्स। ठीक है, तो वीडियो को जो है ना जी आपने लाजमी वॉच करना है माशाल्लाह जी। क्या बात है, ये 2025 की कुर्बानी वाली लाट है जी। 70,000 रुपये डिमांड कर रहा है। तो इन दिनों थोड़े से बकरों के रेट काफ़ी हाई चल रहे हैं, अप चल रहे हैं जी। बाकी लेना देना नसीब की बात है। मेरा तो काम है व्यूअर्स कि आपको फ्रेश अपडेट देना, बाकी लेना देना वो आप पर डिपेंड होता है जी। बाकी ये देख लें माशाल्लाह जानवर जी, मुंह से 6 दांत है। समद भाई का ये जानवर है जी। समद भाई खुद तो इधर नहीं खड़े, ठीक है, तो वो फाइनल 180 डिमांड कर रहा है जी। मुंह से 6 दांत, फुल तैयार ब्रीडर, वाइट आइज़ में नकोड़ा देख लें जी माशाल्लाह, तोते फेस में जानवर है। तो ये देखें समद भाई, कहाँ हो यार, आपका जानवर बहुत प्यारा है माशाल्लाह। समद भाई क्या है फाइनल इसका? फाइनल क्या है? नहीं सर फाइनल, सर फाइनल। समद भाई आज तो मोहब्बत वाला पैकेज दें यार। नहीं सर लास्ट बता दें। 1,75,000 का 175 में जी, 175 में ये बकरा छोड़ रहा है भाई। मुंह से 6 दांत है जी, चेक कराएं। सही तरह से चेक कराएं यार बकरा जी। व्यूअर्स ये चेक कर लें जी, ठीक है माशाल्लाह जानवर अच्छा है। मोबाइल नंबर समद भाई
0306 हाँ जी, 698 दोबारा नंबर बता दें। 0306 ये समद भाई का मोबाइल नंबर है जी। माशाल्लाह जानवर काफ़ी ज़बरदस्त है। इसकी हाइट लेंथ का है अंदाज़ा आपको? नहीं पता, इसकी हाइट लेंथ का नहीं पता समद भाई को। बाकी जानवर बहुत माशाल्लाह काबिल तारीफ़ है। लेना देना नसीब की बात है जी। ये देख लें माशाल्लाह जी, चला फिरा कर चेक कर लें जी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, क्या आला चीज़ है जी, आला। ले आए जी, इधर ले आए माशाल्लाह। वापस ले जाए जी, वापस करें समद भाई, वापस करें। माशाल्लाह जी, बहुत ही ज़बरदस्त आला चीज़ है जी। लेना देना नसीब की बात है जी, आला चीज़ है जी। व्यूअर्स, तो यार इन भाइयों के बारे में मैंने एक अफवाह सुनी है कि इन भाइयों के पास जानवर बहुत ही मुनासिब रेट वाले होते हैं जी। तो आज मैंने कहा यार ये अफवाह है या वाकई रियल में ये जानवर फुल सस्ते रेट में दे रहे हैं। तो आज देखते हैं जी, ठीक है। तो आज अब इंशाल्लाह अपनी आँखों से देखेंगे, कानों से सुनेंगे, तो फिर जाकर तसल्ली करेंगे व्यूअर्स, ठीक है। तो मैंने कहा यार आज इनके पास BC कैटेगरी के जानवर हैं, तो आज तो इंशाल्लाह ये मुनासिब रेट देंगे। अच्छा साहब से तो पहले प्यारे ये बताएं कि इनमें कोई जानवर नुक्स ऐब वाला तो नहीं है? आपकी गारंटी होगी। अच्छा जी, माशाल्लाह जी माशाल्लाह। वो जानी पहचानी शख्सियत भी उधर खड़ी है जी, क्या बात है। सर टोटल कितने बकरे हैं जी? 20 बकरे हैं जी। साइड पर होना, माशाल्लाह जी 20 बकरों की लाट है। तो यार आपके बारे में सुना है कि आपका रेट बहुत सस्ता होता है। अच्छा ठीक है सर, आज फिर इंशाल्लाह आपसे बातें होंगी, आपको कॉल्स वगैरह आएंगी। आप मुझे ये बताएं कि ये 20 बकरों की लाट कैसे दे रहे हैं? सर ये तो सस्ते तो ना हुए ना सर, सर सस्ते तो ना हुए ना सर। चीज़ें आपकी अच्छी हैं नो डाउट सर। नहीं सर 55 को भी नहीं, या सर फाइनल करें पूरे 50,000 को। अगर मैं खुद आऊँ लेने तो मुझे कैसे रेट मिलेगा? कितना सर, कितना होगा सर? आज मोहब्बत करें। नहीं सर 48,000 पर बकरा। मैं तो कह रहा हूँ 45 को दे दो लाट। क्या बात है जी, लव यू हो गया। 45,000 पर बकरा। व्यूअर्स आपकी खातिर बहस करने के बाद यही माशाल्लाह रिजल्ट निकला है कि 45,000 को ये लाट आपको लगेगी, वो भी चक मदरसा बकरा मंडी में। मक्खी चीने जानवर BC कैटेगरी के। और माशाल्लाह जी ये देख लें माशाल्लाह, इसमें अंबरसरी है, ये कमाल हो गया। अच्छा इनमें कोई 2 दांत 4 दांत? 2 बकरे 2 दांत हैं, बाकी खीरे हैं ना? बाकी पक्के खीरे हैं जी। 25 की कुर्बानी पर 2 दांत तो हो जाएंगे इंशाल्लाह। सर मोबाइल नंबर मेंशन करें। 8 सर दोबारा बता दें। लोकेशन कहाँ की है? साहिवाल की है लोकेशन, इनकी साहिवाल की है जी। ठीक है व्यूअर्स, ये भाई का व्हाट्सअप नंबर है जी, लाट चेक कर लें जी फिर 14 बकरों की। अच्छा तो व्यूअर्स कुछ ऐसे लोग भी होते हैं, कुछ ऐसे कस्टमर भी होते हैं जो डिमांड करते हैं कि कैसर भाई सर्दी का सीज़न चल रहा है, तो छोटे तो जानवर हमने लेने नहीं यार, कोई जो सर्दी बर्दाश्त करने वाले जानवर हों। यानी कि उनके कहने का मकसद ये होता है कि जो 2 दांत 4 दांत जानवर हों तो वो भी चेक करा दिया करें। तो उनकी फरमाइश पर माशाल्लाह जी ये माशाल्लाह फुल साइज़ के जानवर आपको चेक करा रहा हूँ। तो ये टोटल कितने बकरे हैं, क्या डिमांड हो रही है, ये तो इंशाल्लाह भाई से पूछते हैं। पहले आप तसल्ली से जानवर चेक कर लें जी। ये जानवर देखें माशाल्लाह, तोते फेस में शौक वाला जानवर है जी। ये देखें माशाल्लाह कमाल है जी। ठीक है व्यूअर्स, बाकी लेना देना नसीब की बात है। आपके भाई की 100% कोशिश होती है कि आपको रियल अपडेट दी जाए। मुझे कोई व्यूज़ का लालच नहीं है, ठीक है। मैं तो जेन्युइन जो रेट चल रहे हैं वही आपसे शेयर करूंगा। सर अगर ये जो कोई एक लेना चाहे जानवर ये वाला, तो सर कितने का लगेगा? 1.5 लाख का। आपस की बात है 1.5 लाख, आप रेट ज़्यादा कर रहे हैं, कोई फाइनल रेट दें सर। जी सर फाइनल रेट दें। 1,30,000 का ये झालर वाला शौक वाला जानवर जनाब 1,30,000 का आपको मिल रहा है जी। इनमें मसला ही हुआ तो आपकी गारंटी है। बाकी मुंह से 2 दांत ओके हो गया जी, ओके हो गया माशाल्लाह जी। 1,30 फाइनल जी। बाकी इसके साथ वाला ये लाल चीना जी खस्सी है। सर क्या हो जाएगा प्यार मोहब्बत? प्यार मोहब्बत सर 1,30,000 जी, 2 दांत ये भी। उसके बाद वो वाला ले आए जी, ये वाला चेक करें सर, ये ब्राउन, ये हाँ ये ब्राउन चीने में। इसका क्या लेना है सर आपने?
ये भी 2 दांत, फ्रेश 2 दांत, अभी 2 दांत वाला 1 दांत निकाला है। सर क्या हो जाएगा प्यार मोहब्बत? फाइनल, कमी पेशी किया करें सर। चलो जब कोई कॉल वगैरह करेगा तो कर लेना सर। बाकी मोबाइल नंबर सर बता दें। 0313 0312 साहिवाल की लोकेशन है। हाँ आपकी बोली से पता लग रहा है जी। माशाल्लाह जी। और भी जानवर हैं आपके पास? ये जोड़ा चेक करा दें यार, वो वाला जोड़ा भी चेक करा देना सर, वो भी आपको इंशाल्लाह चेक कर रहा हूँ। माशाल्लाह कमाल के जानवर हैं जी। मोबाइल नंबर सर एक ऐसे तो नहीं चेक होंगे ना। बाकी सर मोबाइल नंबर आपने बता दिया है। बाकी भाई के पास जो है ना जी खस्सी जानवर भी मौजूद हैं जी। तो जिस भाई दोस्त को खस्सी जानवर चाहिए या एज ए ब्रीडर चाहिए वो भी भाई के पास अवेलेबल हैं जी। सर खस्सी जानवर जो आपके पास हैं चेक करा दें। अच्छा तो व्यूअर ये माशाल्लाह जी चेक कर लें, नॉर्मल रेट वाले जानवर, अच्छी चीज़ें और माशाल्लाह मुनासिब रेट में। ठीक है जी। थोड़ा सा एक्टिव करें जी, इन्हें एक्टिव करें, थोड़ा चुस्त करें, सही तरह से चेक कराएं जी। माशाल्लाह कमाल हो गया जी, कमाल हो गया। सर कितने बकरे हैं वैसे टोटल? 7 बकरे हैं। तो आज क्या प्यार मोहब्बत वाला पैकेज देने जा रहे हैं सर? आज तो इतना कम रेट दें कि लोग आपको याद करें दुआओं में। 70 मांग रहे हैं। 65 सर 65 हज़ार ज्यादा है, फाइनल करें सर। पूरे 60 हज़ार को। 25 की कुर्बानी वाले जानवर हैं, मक्खी चीनी नस्ल के हैं और BC कैटेगरी। और व्यूअर्स आपको मिल रहा है जी 60 हज़ार में पर बकरा जी। 7 बकरों की लाट। मुंह से कितने दांत है जी? 2 बकरे 2 दांत में है, 5 बकरे खीरे हैं जी, वो भी पक्के खीरे होंगे जी। ठीक है व्यूअर्स। बाकी लेना देना नसीब की बात है। मेरा काम है व्यूअर्स आपको रियल अपडेट देना और फ्रेश अपडेट देना। तो भाई के पास 2025 की कुर्बानी वाले जानवर हैं जी। भाई डिमांड कर रहा है जी एक बकरे की 60 हज़ार। ठीक है। बकरे का लाइव वेट होगा मेरे ख्याल से 40 kg लगा लें जी। तो जानवर अच्छे हैं। 2 बकरे 2 दांत में है, बाकी 5 बकरे जो है ना जी पक्के खीरे हैं। 25 की कुर्बानी पर इंशाल्लाह वो भी 2 दांत में हो जाएंगे जी। मोबाइल नंबर सर बता दें। 0304 61 जी 74 जी 626। ये भाई का मोबाइल नंबर है जी। जी ठीक हो गया। अच्छा तो व्यूअर ये लाट चेक कर लें जी। ये लाट उन भाई दोस्तों के लिए जो जानवर पाल कर आगे सेल करना चाहते हैं, क्योंकि ऐसे जानवर जो है ना जी रेट में मुनासिब होते हैं। बाकी चीज़ें आपकी आंखों के सामने हैं। ठीक है। लेना देना नसीब की बात है जी। तो टोटल कितने बकरे हैं, क्या डिमांड है भाई कर रहे हैं? 12 बकरे। सर डिमांड क्या हो रही है वैसे? सर फाइनल क्या हो जाएगा? 72,000 फुल एंड फाइनल 72,000 है। कमी पेशी है तो सर कर दें। सर मोबाइल नंबर बता दें। 0300 पूरा 51 जी जी 792। ये भाई का मोबाइल नंबर है। लोकेशन कहाँ की है सर? साहिवाल की लोकेशन है। जिस भाई दोस्त को जानवर चाहिए स्क्रीन पर नंबर चल रहा होगा वो डायल करके भी आप रब्ता कर सकते हैं जी। ये 25 की कुर्बानी वाली लाट है जी। तो अब आप मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मुलाकात करूँगा नेक्स्ट वीडियो में। तो उस वक्त तक अपना भी ख्याल रखें, मुझे भी दुआओं में याद रखें। तो ओके, अल्लाह हाफिज़।